वेलकम टू गोदे नेचर प्लस सेक्टर 33 सोना, जहां नेचर से जुड़ा हर मोमेंट फील होता है। सोचिए आपके घर के आगे खुली स्पेसेस, फ्रेश हवा और ग्रीनरी का सूथिंग एक्सपीरियंस। ये है गोदे नेचर प्लस, अ ट्रू नेचुरल रिट्रीट। गोदे नेचर प्लस में हर कन्वीनियंस है आपकी लाइफस्टाइल के लिए। एक्सक्लूसिव क्लब हाउसेज, स्विमिंग पूल, किड्स के लिए प्ले जोन एरिया और आपको मिलता है हर एज ग्रुप के लिए कुछ न कुछ। ये सिर्फ एक घर नहीं, एक लाइफस्टाइल है। स्पेशियस होम, प्राइवेट कम्युनिटी और नेचर के साथ बैलेंस लाइफ का परफेक्ट कॉम्बिनेशन। ये एक इन्वेस्टमेंट नहीं, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो आपकी लाइफस्टाइल को नेचर के साथ कनेक्ट करेगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। फॉर मोर डिटेल्स कॉल अस नाउ।